होना ही चाहिए ना, अपने इंडस्ट्री का सरप्राइज तो होना चाहिए रोज। हमारे पंडित जी सर जी, जय महाकाल। आप पूछो तो भाई, आवा तो भाई यार। नमस्कार नमस्कार, केम छो केम छो केम छो, कैसे हो सब कुछ सिखाई है। अभी इसके ऊपर
की धरती सोहामणी जा जाड़पान ने जंगल छे जा मैना बोले पोपट बोले मैना पोपट मंगल छे अभी गुजरात नी पावन भूमि अने पावन भूमि नी अंदर आजे गुजराती फिल्म इंडस्ट्री तेम तो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री ना कलाकारो डायरेक्टर श्री अहीं अगर उपस्थित छे आजे गुजरात नी भूमि ऊपर पोस्टर रिलीज नो कार्यक्रम छे प्राण प्रीत ना बांध्या बंधन जेनो पोस्टर रिलीज तेम एसएस रामा एनो पर पोस्टर रिलीज छे एकलो रबाली फिल्म जेनो मुहूर्त छे जेनी अंदर डायरेक्टर श्री गोपाल भाई देसाई द इंडिया नी अंदर फेमस अने मारा पण लोकप्रिय अने खास मारा कहेवाता એટલે કે અમને દિલથી ચાહુ છે એવા શાહનવાઝ ખાનજી તેમજ દિવ્યાબેન છે વર્ષદભાઈ નાગર હું દરેકનું નામ બોલું મિત્રો તાળીઓની ગડગડાઈશ કેમ કે એસી ચાલુ છે ઠંડક પણ રહેવાની શાહબાઝ શાહબાઝ ખાન પણ તાળીઓની ગડગડાઈ સારું સાથે રહે તો વધારે આનંદ રહેશે સ્વાગત કરે ગુજરાતી ભૂમિ કે લીએ એ અનોખા એક તહેવાર યા ઉત્સવ બોલ સકતે કે આજ કે દિનો મેં અપને ગુજરાત કે ચુનિંદા કાર્યકર્તા ઓર ચુનિંદા અભિનેતા યહાં પે ઇકઠે હુએ ઓર આગામી દિન મેં એક બહોત બઢિયા ફિલ્મ બનને જા રહી હૈ જી શિવા ભુવાજી જે મેલડી માના ભુવાજી છે એમને વિનંતી કરીશ કે એમનો દેવભાઈ સ્વાગત કરજો કે ફિલ્મ સફળ થાય એક્ટરો ખૂબ જ આગળ વધે જય બોલો મેલડી માતે કી જય ત્યારબાદ વિનંતી કરીશ વસંતભાઈ નાગર ડાયરેક્ટર શ્રીને કે એમનું સ્વાગત ફૂલાતી સ્વાગત કરે વસંતભાઈ નાગર વિનંતી કરીશ तेरे एक किया था अभी रोमियो ने आज रोजे आ क्षण एक सुंदर घटना બંને ક્ષણિક ઘટનાઓ સુંદર જે આજે અહીં બનવા જઈ રહી છે જેના આપણે બધા સહભાગી બન્યા છે આજે આપણી વચ્ચે આટલા ગેસ્ટ આટલા ગુજરાતના નામી કલાકારો ઉપસ્થિત છે આ ક્ષણે હું દેવાંગભાઈને કહીશ કે આગળની સ્પીચ પોસ્ટર રિલીઝ માટે માન્ય શિવાભુવાજીને કહીશ કે બે શબ્દ આશીર્વચન સાથે આપે ઉત્તરોત્તર પ્રગતિ કરીએ માટે પ્રાર્થના કરું છું ખૂબ ખૂબ સરસ આશીર્વાદ સાથે આપણી પ્રગતિ 100% નિશ્ચિત છે હવે હું ગોપાલજીને કહીશ કે એમને આગળના કાર્યક્રમ માટે એ પ્રસ્તાવના મુખે દેવાંગભાઈ તમામ કાર્યક્રમમાં સહભાગી થનાર આમંત્રિત ક્ષણને આપણે ક્ષણિક નિહાળી ખૂબ જ આનંદિત ક્ષણો છે આ સુંદર ક્ષણો આજે આપણે ઐતિહાસિક અમદાવાદ પહેલા તો તમે બધા અહીંયા આવે એના માટે હાર્ટલી વેલકમ થેન્ક યુ સો મચ કારણ કે આપણી ઇન્ડસ્ટ્રી છે અને આપણું ગૌરવ છે તો ગોપાલભાઈ તમારા આમંત્રણને માન આપી અને હું અહીંયા આવી છું તો દિલથી થેન્ક યુ સો મચ અને આજે ગુજરાતની અંદર ફરીથી બે ફિલ્મોનું ઓપનિંગ થઈ રહ્યું છે તો અમને તો ગર્વ થાય છે કે ગુજરાતી ફિલ્મ ઇન્ડસ્ટ્રીની અંદર આવી સરસ ફિલ્મોના ઓપનિંગ અહીંયા થઈ રહ્યા છે
ફિલ્મનું ટાઇટલ છે એકલો રબારી, તો ગુજરાતી ઇન્ડસ્ટ્રી માટે ગુજરાતી અંદર એમ થાય કે ભઈ આ રબારી ટાઇટલ એક અલગ ડિફિકલ્ટ એકદમ ટાઇટલ છે, ટાઇટલ થી જ ફિલ્મ હિટ દેખાય છે આપણને. અને પહેલે તો મેં ઇધર આય હુએ અમારે ગેસ્ટ શાબાશ ખાન જી, આપ ઇધર આયે તો બહુત પ્રાઉડ ફીલ કર રહે હમ લોગ કે ગુજરાતી ઇન્ડસ્ટ્રી મેં એક બોલિવૂડ સ્ટાર બેઠા હૈ. અભી ગુજરાતી ઇન્ડસ્ટ્રી બહુત આગે બઢ ચુકી હૈ ઓર બોલિવૂડ કે સ્ટાર ભી યહાં હમારે સાથ સપોર્ટ મેં પૂરા ધ્યાન લગા કે બેઠે હૈ. તો આઈ પ્રાઉડ ઓફ યુ સર, આપ ઇધર આયે હો. ભુવા જી આપને પણ સાથ સાથ નમન. વસંત નારકર જી આપને એડવાન્સ માં બેસ્ટ ઓફ લક મૂવી માટે. શર્મા જી આપને પણ ઓર હમારે દિગ્ગજ સ્ટાર રાકેશ પાંડે જી, જીતના આપને ગુજરાતી ઇન્ડસ્ટ્રી મેં જો તહેલકા મચાયા હૈ, હમ આશા રખતે હૈ કે યે ફિલ્મ મેં આપ ઇસસે ભી જ્યાદા કુછ નયા કરકે દિખાએ, ક્યોંકિ યે ફિલ્મ કુછ અલગ દિખ રહી હૈ, માહોલ અલગ દિખ રહા હૈ. ઓર દેવા જી આપ તો ઇન્ડસ્ટ્રી મેં ક્યા બોલના આપકે બારે મેં, બહોત સારા કામ કિયા હૈ, બહોત સારી મહેનત કી હૈ ઓર હમ ભી ઉમ્મીદ લગા કે રખે કે યે ફિલ્મ મેં આપ કુછ નયા કરકે દિખાએ. गोपाल जी के साथ जो भी यहाँ आए हैं उपस्थित मेहमान सबका तहे दिल से दिव्या पटेल हार्दिक स्वागत करते हैं. थैंक यू सो मच. દરેક મિત્રોને અહીંયા આવવા બદલ આપનો ખૂબ ખૂબ આભાર. ગોપાલભાઈ મારા મિત્ર છે, ખાસ ફ્રેન્ડ છે. હું બેઝિકલી રાઇટર, ડાયરેક્ટર, એડિટર બધું છું. ગોપાલભાઈ પણ રાઇટર, ડાયરેક્ટર એન્ડ એડિટર એન્ડ એક્ટર પ્લસમાં એ છે. તે બદલ ગોપાલભાઈનો ખૂબ ખૂબ ધન્યવાદ. બીજી એક વાત કે આ ફિલ્મ જયારે અમારે ડિસ્કશન થઈ એકલો રબારીની, ત્યારે એમને પહેલેથી જ નક્કી કર્યું હતું કે અમુક અમુક આર્ટિસ્ટો લેવા છે, શાબાશ ખાન છે, બીજા બે ત્રણ જણો છે. તો એમને ધ્યાનમાં રાખીને આ ફિલ્મ લખવામાં આવી છે, જેના ડાયલોગ્સ, સ્ક્રીન પ્લે બધું મેં લખ્યું છે અને કન્સેપ્ટ ગોપાલભાઈ છે. ખૂબ ખૂબ આભાર. મને શર્માજીને વિનંતી કરીશ કે તમામ નમસ્કાર. મન પે જો મહાનુભાવ નમસ્કાર. મુજે બોલને કે તક દિયા ગોપાલભાઈ કો ખૂબ મેં આભારી હું. ઓર વો મેરે પુરાણે મિત્ર હૈ. વૈસે દેખો મેં તો ડાયલોગ લિખા હુઆ બાત બોલ સકતા હું, બાકી સ્ટેજ પે બોલના, નયા કુછ બોલના વો અપને કાબૂ બહાર હૈ. બાકી હા, ડાયલોગ ભી તો મેં બોલ જાઉંગા, એક્ટિંગ કર જાઉંગા. આજ એકલો રબારી ફિલ્મ કી લોન્ચિંગ કા પોસ્ટર લોન્ચ હે. એન્ડ યે શૂટ પે ઓલરેડી પ્રાણ પ્રીત ના બાંધ્યા બંધન કા પોસ્ટર લોન્ચ હે. એસ એસ રામા કા પોસ્ટર લોન્ચ હે. ઓર એકલો રબારી કા મુહૂર્ત યે હમકો પતા હોના ચાહીએ. ઇસમે દો દો તીન તીન ફિલ્મો કા યહાં પર પોસ્ટર લોન્ચ. એક તરીકે સે એક બહુ બડા ઇસકો ફેસ્ટિવલ બોલેંગે. એન્ડ ગોપાલ દેસાઈ ઇનકો આપ ખડે હોઈએ, આપકે લિયે જબરદસ્ત તાલિયાં ભજવાતે હૈં દિલ સે. અભુવા જી હમારે હૈં કી મૌજૂદગી મેં, વસંત નારકર જી કી મૌજૂદગી મેં. ઓર ઇતની બડી હિંમત કરના ઇન્ડસ્ટ્રી કે લિયે, તો હમ સબકો હોસલા અફજાઈ કરની ચાહીએ. તીન તીન ફિલ્મે બનેંગી તો ઇન્ડસ્ટ્રી કે અંદર લોગ આગે બઢેંગે. ઓર હમારે દેવા ભાઈ આઈએ, આપ તો દિલ કે કરીબ હૈ. અરે સર જી, મોર દેન 200 મૂવીઝ કરને વાલે દેવા ભાઈ, યે હમ લોગ કા સૌભાગ્ય હૈ કે ઇસ ટીમ કે એક બહોત બડે પાર્ટ હૈ, પ્રોડ્યુસર કે રૂપ મેં ભી હૈ એન્ડ બહોત સીનિયર હૈ. હમ સબ લોગ કે લિયે એક ખુશી કી બાત યે હૈ કે આજ સે કુછ સાલો પહેલે જબ ટીવી કી દુનિયા કો ચલાને કે લિયે દો હી ચીજે પેદા હુઈ થી. એક થા રામાયણ, જિસસે घर घर बच्चों को एक साथ ला के एक कमरे में सबको बिठा दिया गया था, पूरी फैमिली एकजुट हो जाती थी. पहले हर एक की टीवियां अलग अलग नहीं हुआ करती थी, जैसे सबकी बीवी एक होती है वैसी टीवी भी एक हुआ करती थी. और सारे बच्चे जो है बैठ के उस समय देखा करते थे. रामायण के बाद अगर कोई दूसरा सीरियल आया तो हैदर अली हमारे बीच में मौजूद है. शाहबाज खान जी जिन्होंने अपने घर घर टीवी और शेर की तरह जब पर्दे पर खड़े होते थे, तो हम लोग सारा समय छोड़कर, सारा काम छोड़कर उस प्राइम टाइम पर हम लोग शाहबाज जी को देख कर बड़े हुए हैं. वो हस्ती जो हमारे बीच में यहाँ मौजूद है, मैं चाहूंगा जोरदार जितनी भी तालियों से अभिनंदन किया जा सके करें. अपने आज के समय में मीडिया क्या है, मीडिया महाकाल जी आपसे बड़ा कोई मीडिया है?
गोपाल जी से बड़ा कोई मीडिया है, दिव्या जी से बड़ा कोई मीडिया है, 50 फिल्मों की सेंचुरी मारने वाली दिव्या पटेल। हम सब अपने सोशल मीडिया को ऑन करें, शेयर करें आज शाहबाज जी की इस उपस्थिति को, जो हमारे बीच में बहुत चीज को बढ़ाए, लाखों लोगों के बीच में पहुंचाएं कि शाहबाज जी ने आज हमारे गुजराती फिल्म इंडस्ट्री के अंदर, गोपाल भाई आप सब लोगों ने एक बहुत शेर का चयन किया, अगर शेर का तो चयन नहीं होता, हमारे भी जो बब्बर शेर लाए हैं तो मैं बब्बर शेर के लिए जोरदार तालियों से अभिनंदन करें। अभी गोपाल भाई से इस फिल्म के लिए जो चर्चा हुई थी, वाकई फिल्म आपने नारकर साहब बहुत जबरदस्त लिखी है और काफी सारे इश्यूज इस पिक्चर के अंदर उठाए हैं, प्रेम प्यार दोस्ती का एक जज्बा इस फिल्म के अंदर है। और एकलो रबाड़ी की तो मैंने अगर कहानी सुनी, मैं तो कहा कि गोपाल भाई एकदम ओके है और ये दो शेरों की कहानी लग रही है, जब पर्दे पर उतरेंगे देवा भाई होंगे, शाहबाज जी होंगे, तो वाकई पिक्चर जो है जरूर करिश्मा करेगी, इसमें मिलके मेहनत किया जाएगा। परेश भाई भी होंगे अपने, परेश भाई क्या आइए भाई, आप हैं तो आप नहीं दिखेंगे तो हम लोग दिखेंगे कैसे, हम लोग का दिखना बहुत जरूरी है। परेश भाई मोस्ट वेलकम। ये मंच में भले 5 कुर्सियां हो लेकिन दिल में बहुत सारी कुर्सियां हैं, सब बराबर बैठे हुए हैं और मैं चाहूंगा कि आप जो है बहुत ही आगे हैं। भूपेंद्र भाई मुख्यमंत्री जी की भतीजी भी हैं गुजरात में, एक अलग ही नाम और छवि है। महाकाल साहब ने तो खैर हमारे कोई भी ऐसी पिक्चर नहीं होगी जहाँ है नहीं मोर देन 200 मूवीज, बसंत नारकर जी ने कहानी लिखी है। और बुआ जी आपको मैं क्या बोलूं कि मैं निकला ही हूं तो माँ मेलडी का नाम थी, हमारी पिक्चर थी गोविंद ठाकुर रिक्शा वालों, तेमा डायलॉग हतो, पूछो माँ मेलडी नो पूजनारो, खोटा माटे खतरो साचा माटे सहारो, माँ मेलडी ने पूजनारो, पूछो गोविंद ठाकुर रिक्शा वालों। मिलियन मिलियन गया था माता जी के आशीर्वाद से, अपना आशीर्वाद ब्लेसिंग हम लोग पर बनाए रखिए। अब तो काफी समय से तो हम इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, 14-15 साल हो गया, गुजरात की इंडस्ट्री हमारा घर लगती है। और अभी इस पिक्चर का इसका जो कॉमर्शियल लुक है एकलो रबाड़ी का, वो पता नहीं क्यों पॉजिटिव वाइब्रेशन आ रही, शाहबाज जी के आपने ऐसी मौजूदगी दे दी है कि शेर जब पोस्टर पे आके खड़ा होगा तो मैं सारा सिनेमा हाउसफुल होंगे, मुझे आज से ही पॉजिटिव वाइब्रेशन लग रहा है। वी आर वेरी लकी कि हम लोग शाहबाज जी जैसे व्यक्तित्व के साथ काम करने जा रहे हैं, इट्स वेरी सीनियर फॉर अस, तो इनके साथ में और हमारे आपके लिए बहुत अच्छा मौका है, यू आर गोइंग टू डायरेक्ट एवरीबॉडी। तो मैं सारी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूं। हमारे बीच में हिमांशु पटेल जी डायरेक्टर साहब विद्यमान है, बड़ी बड़ी हस्तियां हैं, चंद्रा स्टूडियो शर्मा जी हैं, तो मिलकर एक शुरुआत करते हैं। और एकदम खुले दिल से आज पोस्टर का जो है लॉन्चिंग किया जा रहा है और आप ऐसे ही बढ़ते रहो गोपाल भाई, आपका पॉजिटिविटी बहुत अच्छा है। वैसे भी कहते हैं ना, गिरते हैं शेर सवार ही जंगे मैदान में, मुर्दा दिल क्या खाक जिया करते हैं। तो 3 पोस्टर को लॉन्च करके आज आपने इंडस्ट्री का हौसला बढ़ाया, थैंक यू सो मच, आप सब लोगों ने मौका दिया। अब महाकाल जी को मैं माइक देता हूँ, 2 शब्द कहें। जय महाकाल, मारू नाम छ देवो नथी जेवो तेवो, બસ આવી રીતે આપણે લોકો મળતા રહીએ અને આવા નવા પિક્ચર કરતા રહીએ અને આ મોટા લોકોના આશીર્વાદથી જ આ બધું થતું હોય છે અને આવા નવા આપણે પિક્ચર બનાવતા રહીશું, હજી તો બહુ આગળ જવાનું છે, શું કહેવું ગોપાલજી, જય મહાકાલ। નમસ્કાર, જય શ્રી કૃષ્ણ, કેમ છો? મજામાં, હું પણ મજામાં છું, મને થોડી થોડી ગુજરાતી આવડે છે, बस यहाँ पे फुल स्टॉप हो गया, अभी मैं हिंदी में आप लोगों से बात करूंगा। बहुत खुशी हुई यहाँ आके, और राकेश पांडे मेरे छोटे भाई ने इतनी अच्छी अच्छी बातें की है मेरे लिए, बहुत मुझे गर्व है कि मैं गुजरात आया हूँ। दिव्या जी है, हमारे गोपाल देसाई, हमारे छोटे भाई, इतनी हिम्मत करके इन्होंने फिल्में बनाई है, देवांग जी और यहाँ सारे महानुभाव जो उपस्थित है, सबको मेरा प्यार भरा प्रणाम। और मैं एकलो रबाड़ी फिल्म की सारी टीम को अपनी तरफ से बहुत बहुत बधाई देता हूं। और जो पोस्टर लॉन्च हो रहे हैं, एक तो एस क्या फिल्म, एस एस रामा, एंड
श्री सीताराम और दूसरी प्राण प्रतना बांध्या बंधन, इस दोनों फिल्म में हूँ मैं, गुजराती बोलूंगा, डोंट वरी। मैंने पहले भी गुजराती में खुद ही डबिंग की है, क्योंकि डबिंग जब डबिंग करने की बारी आती है तो डायरेक्टर बोलते भाई ये आवाज हम को नहीं मिल रही, आप ही आके डबिंग करो, तो मैं ही करता हूँ। और मैं समझता हूँ कि गुजराती कल्चर बहुत ही रिच कल्चर है, बहुत बहुत बढ़िया कल्चर है। देखिए संजय लीला भंसाली गुजराती कल्चर की फिल्म बनाते हैं, रामलीला वहां पर इतनी बड़ी हिट होती है, तो आप लोग गुजरात में रह के ऐसी फिल्म क्यों नहीं बना सकते? आप लोगों को भी कोशिश करके, जबकि गुजराती कल्चर की फिल्में मुंबई में बन के हिट हो जाती हैं, तो यहां भी उस लेवल की फिल्म बनानी चाहिए। और मैं आप लोगों से विनंती करता हूं कि आप लोग अपनी इंडस्ट्री के लिए, जैसे हमारे सब भाई यहाँ पे मिलके इंडस्ट्री को बढ़ावा दे रहे हैं, आप लोग सब एक साथ आए और अच्छी अच्छी फिल्में बनाएं। बहुत स्कोप है, इतना रिच कल्चर है गुजराती का और इतनी स्टोरीज है। तो मैं आप लोगों से यही विनती करूंगा कि गुजराती सिनेमा के उसके अपलिफ्टमेंट के लिए काम करें और जितना भी हो सके अच्छी अच्छी फिल्म गुजराती में आप लोग दें, और मैं भी उस फिल्म का हिस्सा बनना चाहूंगा, आप लोगों के बीच आके काम करना चाहूंगा। बहुत अच्छा लगा, थैंक यू सो मच, जय श्री कृष्ण, नमस्कार। आगळ વધવાની વાત અને એમનો સહકાર હર હંમેશા આપણને પ્રેરણાદાયી, અહીંયા આગળ પ્રવચન દ્વારા આપણને ખૂબ જ શીખવા મળ્યું છે, ગુજરાતી ફિલ્મ ઇન્ડસ્ટ્રીને ખૂબ જ ઉપર ઉપર લઈ જઈએ એના માટે આપણે સહ સહભાગી બનીએ। હવે અહીં પરેશભાઈને વિનંતી કરીશ કે આપણે ગોપાલભાઈએ હમણાં જેટલી પણ ફિલ્મો બનાવી છે, દરેક ફિલ્મમાં તો હું નથી પણ એક બે ફિલ્મમાં હું છું અને આવનારી એક જે એકલો રબારીમાં પણ છું, તો એમની જેટલી પણ ફિલ્મો બની અને આગળ જે બનવાની છે એના માટે હું એક આશીષ વચન માટે એક શિવ તાંડવના બે શ્લોક ગઈને એમને ભગવાન એમના આશીર્વાદ આપે ને ફિલ્મ સારી ચાલે અને સફળ ડિરેક્ટર અને એક્ટર બને એવી ભગવાન પાસે પ્રાર્થના। તો જટાળ પ્રભાવિદાસ શિવમ શિવમ ઓમ નમ શિવ ભગવાન એમની સારી મને ભાવના પૂર્ણ કરે એવા આશીષ સાથે થેન્ક યુ સો મચ। આજે બધા બહુ કલાકારો આવવાના હતા પણ બીજું ઓર ફંક્શન ચાલુ છે, તો બધા કઈ ગયા છે પાછા વિસત કઈ બહુ ફંક્શન જય શ્રી કૃષ્ણ જય શ્રી રામ જય શ્રી રામ। मैं तहे दिल से स्वागत करता हूँ शहबाज खान जी का, राकेश पांडे जी का, दिव्या बहन का और बुआ जी का भी स्वागत करता हूँ, और आए हुए सभी मेरे मेहमान सबका मैं स्वागत करता हूँ। और मैंने आगे भी 2022 में प्रेमती जो मूवी किया था और मुझे अच्छा रेस्पॉन्स मिला गुजरात से, और बिलोंग मैं राजस्थान से करता हूँ, और अभी प्राण प्रतना बांध्या बंधन जुलाई में रिलीज होने वाली है मेरी मूवी, और आप सबके आशीर्वाद से मैं और भी फिल्में बनाऊं ये आपसे कामना करता हूं, दुआ करता हूं। जय महाकाल। बाकी ये एस एस रामा तेलुगु में हमने किया है कॉन्सेप्ट और हिंदी में भी डब किया है, और अभी इसको भी आप बहुत सारा प्यार देवे होगा, वो तो अच्छा है, बढ़िया चलेगा। और सर थैंक यू, और मैं ज्यादा स्टेज पे बोलता नहीं हूं, ये चलेगा बढ़िया। अपना सर गुजराती इंडस्ट्री में एंटर हो रहे हैं तो बहुत प्राउड फील कर रहे हैं हम लोग कि भाई गुजराती इंडस्ट्री में कौन कौन जुड़ रहे हैं अभी। एनएन देसाई सर आप दो शब्द बोले ऐसा गोपाल जी का कहना है। बका मजा मन सर तो आप दो शब्द को देख के साहब मैं एक बड़ी बात बताना चाहता हूँ आपको। 92 में जब मैं पुलिस में नहीं था मैं बॉम्बे आया, मैं फिल्म में काम करूँगा। अच्छा चालू मैंने सोचा मैं फिल्म में काम करूँगा, मैं 92 में आया, उस दिन बहुत गरीब थे हम लोग, ये तो सब अच्छा हो गया आप लोगों के आशीर्वाद से, लेकिन उस टाइम आया और धमाल हो गए बॉम्बे में,
भूल गया। फिर ये कुदरत ये माइंड में जो सेट हो गया था, एक दिन ये गोपाल भाई मिले, हम लोग कुछ बंदोबस्त में जा रहे थे, वो गोपाल भाई मिले कि मैं भी रबारी हूँ। मैं भी रबारी हूँ, क्या करते हो? ये मैंने कहा फिल्में बनाता हूँ यार, एक बार कैमरा रख दो मेरे सर पे, मेरा सपना पूरा हो जाए। उसने मेरे को छोटा सा रोल दिया और इस फिल्मों में मेरे को ये फिल्म में जो करने का शौक था वो पूरा हो गया। बाकी सब आशीर्वाद है मेरे गोपाल भाई फिल्म में बनाए, मैं भी साथ हूँ। कोई भी तकलीफ हो कहीं भी, कोई शूटिंग में ये रुकने भुकने का, तो मैं इसके साथ हूँ। हमारे रबारी समाज का है। और आप भी जब भी हम अहमदाबाद आओ, मैं अहमदाबाद क्राइम में हूँ, कोई भी काम हो मैं आप लोगों के साथ हूँ। हमेशा वेट करके बैठी है। अब जैसे इंसान जुड़ेंगे तो इंडस्ट्री में कुछ अलग कॉन्सेप्ट मिलेंगे, इंडस्ट्री में कुछ बढ़ावा होगा। और गुजराती इंडस्ट्री आजकल बहुत अच्छे लेवल पे अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट लेके आ रही है। अभी आप सब देखो तो गुजराती इंडस्ट्री में जितनी भी फिल्में रिलीज हुई है 2 साल में, बहुत अच्छे पैसे कमाए और अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट लेके आए। मतलब इंडस्ट्री में बहुत अलग मोड़ आया है हमारे यहाँ, और एक टेक्निकली भी बहुत अलग लेवल से फिल्में बन रही है। जैसे बॉलीवुड की फिल्में बनती है उसी टाइम की ये हमारी फिल्में भी बन रही है, आउट स्टेट में भी शूट हो रहा है, बहुत अच्छा। और गवर्नमेंट का भी सपोर्ट गुजराती इंडस्ट्री को बहुत अच्छा है, 75 लाख सब्सिडी मिल रही है सर, यस। और उसके राइट्स भी बहुत अच्छे लेवल पे जा रहे हैं। गुजराती इंडस्ट्री में बहुत अलग लेवल पार किया है, यस, बहुत अच्छा चल रहा है अभी। म्यूजिक डायरेक्टर सौरभ भाई बैठे, उनके लिए जोरदार तालियां। सौरभ जी है तो खड़े हुए तो सब देखे सर। सर आपका तहे दिल से यहाँ स्वागत किया जा रहा है और दिल से आपका स्वागत हम भी करते हैं। थैंक यू सो मच सौरभ जी। राजस्थान से नारायण भाई को है जी सर, आपका भी हम तहे दिल से स्वागत करते हैं। थैंक यू सो मच। हाँ आप मुहूर्त के लिए देवा जी बोल रहे हैं, आ जाइए जी। मीडिया वाला हाँ, एक इंसान मेरी नजर यहाँ से हाथ लगा दीजिएगा। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सर्वकार्येषु सर्वदा। गणपति बाप्पा अंगिकं भुवनं यस्य वाचिकं सर्ववाङ्मयम् आहार्यं चन्द्रतारादीप त्वं नमः सात्विकं शिवं त्वं नमः सात्विकं शिवं त्वं नमः सात्विकं शिवं। गणपति बाप्पा बहुत बढ़िया, कांग्रेचुलेशन गोपाल बाबू। आप पहले सूच पहने, थोड़ा ना हाथ रखो। थैंक यू सर। सर जी मिलेगा नहीं मिलेगा? आ गए आ गए परेश भाई, बिल्कुल वन सेकंड। ओके सर, थैंक यू। अभी करते ना वापिस। थैंक यू सर। थैंक यू भैया।
गोपाल भाई हाथ रख, एक सेकंड प्लीज, तभी जता रहा बताए दिया थैंक यू सर। आड़ी आड़ो आड़ो तारो मोबाइल वीडियो भी खाए थे देवा सबको एक एक दे दो, इतना पोस्टर लाओ सर, मुकी दो, कोई बात नहीं, मुकी दो, सीधा करो सर, सीधा करो, सीधा તમે આવી જાવ ને, અરે આવો આવો गोपाल जी, हाँ जी बता थैंक यू। अहमदाबाद पधार रहे हैं सर, क्या कहना चाहिए? नमस्कार, केम छू, ऊपर मजा में छू, जय श्री कृष्ण, खुश रहिए। अभी मैं हिंदी में आता हूँ, आज मैं अहमदाबाद आया हूँ, बहुत अच्छा लगा है। और ये हमारे गोपाल देसाई की पिक्चर की लॉन्चिंग है, एक लोरा बारी, उसके लिए मैं आया हूँ। और यहाँ पर हमारे देव देवांग भाई और बहुत सारे हमारे नारकर साहब है, नारकर साहब हैं, और राकेश पांडे जी, दिव्या बहन, सब लोगों से यह मुलाकात हुई, बहुत अच्छा लगा। और गुजराती फिल्में, गुजराती फिल्में बहुत अच्छी चल रही हैं सुना आजकल, और मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि और भी अच्छी फिल्में चलें। इस तरह के यंगस्टर्स जब आके फिल्म बना रहे हैं अच्छी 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 भावना के साथ और एक पॉजिटिविटी के साथ, तो मुझे बहुत उम्मीद है कि गुजराती सिनेमा जो है हमेशा से चलता आया है और चलेगा। और आप लोगों से, दर्शकों से मैं ये विनती करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा जो यंग फिल्म मेकर्स हैं, जो नए फिल्म मेकर्स हैं, जो आगे बढ़ के फिल्में बनाना चाहते हैं गुजराती में, उनको सपोर्ट करें, उनकी फिल्में देखें और थिएटर में जाकर देखें। और मैं खुद गुजराती फिल्मों में मैंने दो तीन चार फिल्म तीन फिल्में की हैं पहले, और अब भी गोपाल देसाई के साथ गुजराती फिल्मों में जुड़ना चाहता हूं। और आप लोग सब खुश रहिए, आबाद रहिए। अच्छा, खास करके मूवी में रोल किस तरह का रहेगा आपका? और अभी जो गुजराती फिल्म और हिंदी फिल्म, आपने हिंदी फिल्म शुरुआत जो चंद्रकांता से आपने जो की है, जो बच्चों में काफ़ी लोकप्रिय रहा और आपकी लोकप्रियता रही, तो वो अनुभव किस तरह का रहा आपका? उस टाइम की बात पूछ रहे हैं उसकी और अभी तक की? जो बहुत लंबी कहानी है, बहुत लंबी जर्नी है, लगभग 30 साल हो गए। और मैं जब शुरू हुआ था चंद्रकांता, टीपू सुल्तान, द ग्रेट मराठा युग, बेताल, पच्चीसी, बहुत सारे मेरे बड़े बड़े प्रोग्राम्स काफ़ी हिट हुए, सक्सेसफुल हुए, फिल्में भी, जिद्दी अर्जुन पंडित ये बहुत सारी, करीब 100-150 फिल्में भी की। और बहुत लंबा सफ़र है, अच्छा लगा, गुजराती में फिल्में की, रोमियो ने राधिका और भी एक दो फिल्में की, तेलुगु में फिल्म की, तच चीसी चुडू, रवि रवि
तेजा, रवि तेजा के साथ, यश के साथ मैंने कन्नड़ में फिल्म की गज केसरी, और चाइनीज़ फिल्म की है इंटरनेशनल। तो बहुत लंबा सफ़र रहा है, बहुत अच्छा सफ़र रहा है। मैं समझता हूँ कि हमारी जो फिल्म इंडस्ट्री है, चाहे वो कहीं की भी फिल्म इंडस्ट्री हो, जो एक बार इस फिल्म इंडस्ट्री के परिवार में आ गया, तो एक बहुत अच्छा प्रोफेशन है, सच्चा प्रोफेशन है। दिल से सब लोग काम करते हैं, सब कलाकार होते हैं, और यहाँ पर झूठ छल कपट बहुत कम है, है लेकिन बहुत एकदम ही कम है, मतलब 2-3-4-10% होगा, बाकी सब सच्चे लोग हैं, क्योंकि सब कलाकार हैं और सब धर्मों को मानने वाले, सब मतलब क्या कहते हैं कि नेशनल इंटीग्रेशन जो बोलते हैं ना, वो उसकी एक बहुत बड़ी मिसाल है हमारी इंडियन फिल्म इंडस्ट्री। मैं सिर्फ बॉलीवुड की बात नहीं कर रहा, सारी इंडस्ट्री, चाहे वो गुजराती हो, चाहे तेलुगु हो, चाहे तमिल हो, सब मिलके हम लोग काम करते हैं। हम लोगों का मकसद यही होता है कि पब्लिक को एंटरटेन करना। सर, खास करके ये जिस तरह हमारे गुजराती निर्देशक हैं, ये लोग जो युवा हैं आजकल जो गुजराती पिक्चर को बना रहे हैं, और गुजराती मूवीज इतनी चल भी रही है, हाँ। तो जिसकी वजह से गुजरात में जो जो मूवी, जो गुजराती मूवी देखने का ट्रेंड है वो बड़ा है, जो इनकी मेहनत जो रंग ला रही है। तो सर, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जो गुजराती पिक्चर में जो इस तरह से बढ़ जा रहे हैं, और आप गुजराती पिक्चर में काम कर रहे हैं, तो आपका अनुभव गुजराती पिक्चर में कैसा रहता है? बहुत अच्छा लगता है मुझे। एक थोड़ा सा मुझे लैंग्वेज का, क्योंकि मैं गुजराती मदर टंग नहीं बोल लेता हूँ थोड़ी थोड़ी, लेकिन मदर टंग नहीं होने की वजह से, लेकिन हम लोग एज अ कलाकार, एज आर्टिस्ट, मैंने कन्नड़ में भी फिल्म की है, उसमें मैंने डबिंग की, तेलुगु पिक्चर में खुद डबिंग की, गुजराती में मैंने डबिंग खुद की। तो हम लोग एज अ कलाकार, हम लोगों को ऊपर वाले की तरफ से, भगवान की तरफ से, अल्लाह की तरफ से ये होता है कि भाई हम कोई भी जबान उसी तरह से अच्छे से बोल सकते हैं और अडेप्ट कर सकते हैं। और बहुत अच्छा लगता है नए, ये गोपाल देसाई जैसा यंग मेकर या राकेश पांडे जैसे कलाकार, इन लोगों के साथ काम करके कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है रोज़। और हालांकि मैं बहुत सीनियर हूँ, लेकिन आज भी ऐसा लगता है कि जैसा पहला दिन ही है मेरा। और वो एनर्जी हमेशा रखनी चाहिए, वो एनर्जी हमेशा रहेगी, आपकी वो भूख, आपके अंदर की प्यास, तभी वो बरकरार रहेगी, जिंदा रहेगी। ओके, ये विशेष आज आप नॉन थे लिखेना विशेष खास बरबर अनसू रोल भावेश यही तो है हमारे भारतवर्ष का मजा के भाई। कलोबारी की मूवी में क्या कहना चाहेंगे? कलोबारी एक बहुत अच्छी मूवी है, और इस फिल्म में दरबार, रबारी प्लस पटेल, तीनों जातों की कॉम्बिनेशन करके मूवी बनी हुई है। अच्छी मूवी है और अच्छा मैसेज भी देती है ये मूवी। खास करके किस तरह से रोल रहा और किस तरह की शूटिंग की गई है, कहाँ कहाँ शूटिंग की गई है? करनी बाकी है अभी शूटिंग। ये इकलो रबारी मूवी में मेरा रबारी का कैरेक्टर है, पांडे जी का दरबार का कैरेक्टर है, और ये हमारे मेरा क्या कैरेक्टर है, विलन मेरा क्या कैरेक्टर है, वो बताओ। दिग्गज, दिग्गज, दिग्गज विलन का कैरेक्टर है। हाँ, गजल। ओके, नहीं अच्छी बात है, अच्छा है भाई, नए नए आई जो दिमाग में दबो भाई बना रहे। आई आप जो देन एक तो रबारी पिक्चर नु लॉन्चिंग करवामां आव्युं छे, शुं कहेशो? પહેલાં તો ઓલ મીડિયાનું દિલથી સ્વાગત કરું છું કે ગમે ત્યારે ગુજરાતી ઇન્ડસ્ટ્રીનું ઓપનિંગ હોય તો હંમેશા ખડે પગે રહેનાર અમારી મીડિયા ઇન્ડસ્ટ્રીનો હું દિલથી આભાર માગું છું। આજે ગુજરાતની અંદર એકલો રબારી ગુજરાતી ફિલ્મ અને એસએસ રામા બંને ફિલ્મનું ઓપનિંગ કરવામાં આવ્યું છે અહીંયા ગુજરાતની અંદર અમદાવાદમાં, અને એ પણ આપણા ગુજરાતી ઇન્ડસ્ટ્રીના કલાકારોની સાથે સાથે બોલિવૂડના પણ આર્ટિસ્ટ અહીંયા આપણી સાથે શાબાશ ખાનજી છે। તો એક ગુજરાતી ઇન્ડસ્ટ્રી માટે પ્રાઉડ કરવાની બાબત છે કે ગુજરાતની અંદર આવી ફિલ્મો બને છે અને કંઈક નવું પીરસવાની વાત ગુજરાતી ઇન્ડસ્ટ્રીની અંદર થઈ રહી છે। ખાસ કરીને શું આ વખતે આ પિક્ચરની અંદર નવું લાવવામાં આવશે? આ ફિલ્મ બનાવી રહ્યા છે અમારા ગોપાલજી, અને ફિલ્મની સ્ટોરી અમે સસ્પેન્સ રાખી છે, કારણ કે ફિલ્મ કંઈક અલગ છે, એટલે જ્યારે તમે ઓન ફ્લોર થિયેટરમાં જ્યારે જોવા જશો ત્યારે તમને ખ્યાલ આવશે સ્ટોરી। ખાસ કરીને શૂટિંગની વાત કરવામાં આવે તો ગુજરાતમાં શૂટિંગ કરવામાં આવશે, ક્યાંય બહાર પણ શૂટિંગ કરવામાં? ના, ઓલ શૂટિંગ ગુજરાત, રાજસ્થાન અને આજુબાજુના વિસ્તારમાં સર। ઓકે, થેન્ક યુ, થેન્ક યુ। જય બાંગલા મિત્રો, મારું નામ છે દેવો નથી જેવો તેવો, મને કદાચ જોયો જ હશે,
નાના મોટા પિક્ચરોની અંદર. અને આજે અમે લોકોએ લોન્ચ કર્યું છે, બે પોસ્ટરો આજે લોન્ચ કર્યા છે, એટલું રબારી અને બીજું આ પ્રાણપ્રીતના બાંધ્યા બંધન, બે પિક્ચરનું હવે લોન્ચિંગ કર્યું છે. એની અંદર હવે પિક્ચર પૂરું થવાયું છે અને ટૂંક સમયમાં તમને જોવા બી મળશે. અને શાહબાઝ ખાન અમારી જોડે આવ્યા છે, છેક બોમ્બેથી, અને અમારું તો ગર્વ કહેવાય કે અમે એ લોકોને પિક્ચરમાં જોતા પહેલાં, એટલે અમને એટલી બધી ખબર પડતી રહી, પણ ખરેખરમાં સર લવ યુ, અમને બહુ આમ તમને જોઈને સર એકદમ અમને બહુ આનંદ ફીલ થાય છે. અને પિક્ચર આપ જોજો ચોક્કસથી, કંઈ સરસ લઈને આવી રહ્યા છે. અને સ્ટોરી એવી છે કે જે રબારીઓની અંદર જે ઓલ્ડ સ્ટોરી હતી, જે રબારીઓ આવ્યા પહેલાં અને કેવી રીતે અહીંયા વસ્યા, એની અંદર બી થોડું અંદર ક્યુસ બતાવ્યું છે. અને મજા આવશે પબ્લિકને જોવાની અને આનંદ આવશે. નમસ્કાર. સબસે હટકે યે હૈ કે ગુજરાતી કોમર્શિયલ સિનેમા કા જો એક દોર ચલતા થા, અભી ભી બહુ સારી ગુજરાતી ફિલ્મે હિટ હોકે આ રહી હૈ, લેકિન એક કલર હોતા હૈ એક્શન કા, ઓર એક્શન કલર કો ઉતારને મે જો અભી હમારે ગોપાલ દેસાઈ જી હૈ પ્રોડ્યુસર ડાયરેક્ટર, ઇન્હોને કોશિશ કી કોમર્શિયલ સિનેમા કા ટચ ઇસ બાર પિક્ચરો કે અંદર દિયા જાય, જૈસા કે પોસ્ટર દેખ કે હમે લગતા હૈ. और दूसरा इन्होंने काम किया कि जिसको आज ईद है तो बहुत सब सबकी तरफ से ईद, हमारे शाहबाज भाई को मुबारक हो पूरे गुजरात की तरफ से, सब लोगों की तरफ से. हमारी इंडस्ट्री में खुद खुदा ने कहते ना नवाज के इनको भेजा खूबसूरती से, तो वही शाहबाज जी हैं जो हमारे बीच में मौजूद हैं. गजब की पर्सनैलिटी, जहाँ खड़े होते हैं इनका एक अपना अलग आवरा है. और पहले इन्हीं से इसलिए शुरू करना चाह रहा हूँ कि इस फिल्म की जान भी यही है, क्योंकि अगर ये जो कहानी तो वैसे सिंपल सी इन्होंने जो बताई, लेकिन कहानी बड़ी अद्भुत है. जो मैंने सुना है, दो दोस्तों का प्रेम, दो दोस्तों का प्यार, एक गरीबी में भी जीते हुए एक अमीरी का जुनून, ये है एकलो रबाड़ी, जो बहुत बड़ा मैसेज देने वाला है. ज़बरदस्त एक्शन इस फिल्म के अंदर आ रहा है, और अगर उसमें शाहबाज जी का अगर फ्रेम रहे, क्योंकि कैमरा ही खा जाते हैं, मैंने देखा इनको कई बार जिस फ्रेम में खड़े हो गए और गलती से लग गया, तो क्या खूबसूरती दिखती है उस फ्रेम के अंदर. ये तुम्हारे इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के लिए बड़े गौरव की बात है कि ऐसे महान कलाकार जो है अल्लाह ने हमें धरती पर दिया है. और आज गुजराती फिल्म इंडस्ट्री में मुझे पूरा यकीन है कि इनके आने के बाद ये जो हमारी फिल्म का जो है कलर, कॉमर्शियल कलर जो देखना चाहते थे हम, वो इसके अंदर जो है देखने को मिलेगा. और साथ ही में इस फिल्म के अंदर जिस प्रकार से मेरी चर्चा हुई कि इसके म्यूजिक और ख़ास तौर पे जो है इसके एक्शन पे जो गोपाल देसाई ध्यान देने जा रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है. और इसको बहुत ही अच्छे ढंग से फिल्माया जाएगा. और ख़ास तौर पे देवा भाई, जिन्होंने वेरी लीनियंट पर्सन, इन्होंने बहुत सारी बड़ी क्या छोटी क्या, मोर देन 200 मूवीज़ मैं तो गिन भी नहीं सकता हूँ, इतनी फिल्मों का इनको अनुभव है, एक्सपीरियंस है, डाउन टू अर्थ पर्सन है ये. और जैसे अभी शाहबाज भाई ने कहा कि हम छोटों से सीख रहे हैं, तो मतलब ये बड़ा वृक्ष हमेशा फलदार होता है, तो ये तो उनकी बात में बहुत मतलब बहुत बड़ी चीज़ है. तो वैसे इन्होंने बहुत सारी फिल्में की हैं, और ये भी इस पिक्चर के अंदर इस टीम में हैं, आपके निर्माता टीम के अंदर हैं, शायद बहुत कम आप इसमें ऐसे जाते हैं जल्दी तो, लेकिन आप उसके अंदर जो है आप खुद शिरकत कर रहे हो. फिल्म वाकई बहुत बढ़िया, और मुझे यकीन है कि आप लोग जब 26 तारीख को सेट पर होंगे तो वाकई अद्भुत नज़ारा आप लोग को देखने को मिलेगा. आपने तो गुजराती फिल्म एवं प्रकार नो एक्शन આવશે હવે આ પિક્ચરમાં, કે તમે લોકો જોજો તો મજા આવી જશે. અને મારી એના પહેલાંની પિક્ચર હતી લવનો બવાડો, હું અને મહાકાલભાઈ જોડે જોડે હતા. એના પહેલાંની ફિલ્મ દીકરા રાખજે વર્દીની લાજ, એના પછી ગોવિંદની જાન રાધા ચાલી જાપાન, દીકરા રાખજે વર્દીની લાજ, એના પછી સુરજવાડી છીએ માન ભેર રહીએ વિક્રમભાઈ જોડે, તો ઘણી પિક્ચરો હું કરી ચૂક્યા છું ગુજરાતીમાં. અને ગોવિંદ ઠાકુર નામથી મને આશીર્વાદ મળ્યું છે ગુજરાતી ફિલ્મ ઇન્ડસ્ટ્રીમાં. અને મને આ પોઝિટિવ વાઇબ્રેશન થાય છે આ પિક્ચરથી, એકલો રબાડીથી, તો આપણે મળીને કરીએ અને જમાઈએ ધૂમધામથી, ધામધૂમ. જય માતાજી. મુજસે એક ડાયલોગ બોલને કે લિયે બોલા હૈ જો તો હીરો ફિલ્મ મેં થા, ઉસમેં એક મેરા ડાયલોગ થા કે બંદર કે નચાને સે કલંદર નહીં બનતે, તસ્બી કે ફિરાને સે પૈગંબર નહીં બનતે, હાલાત કે બદલને સે શરાફત નહીં આતી, લિબાસ કે બદલને સે અદાવત નહીં આતી, બંદર કે નચાને સે કલંદર નહીં બનતે, તસ્બી કે ફિરાને સે પૈગંબર નહીં બનતે. થેન્ક યુ. Thank you.
भाई जरा आवाज हो। चलो भाई आप लोग खाना वाना खाओ। आओ खा लो। आप भी सर आइए। एक मिनट। आइए हिमांशु जी। हिमांशु जी। गोपाल जी। हाँ जी। आइए सर। आ जाओ इधर इस तरफ। आइए। थैंक यू अल्लाह। हमने अभी बबली बिंदास गुजराती कॉमेडी। आइए मैडम पास आओ थोड़ा। थैंक यू। हमारे मुबारक बातें चालू रखो। मैडम सीधा जी उस तरफ उधर पाना भूलो। सौरभ जी एक फोटो ले जो अपनो नाम रखो मारो बका भिड़ो सरप्राइज। थैंक यू। दिव्या बहन आई जाऊं जोड़े एक पोस्टर फोटो आप डायरेक्ट करिए तो कैसा होगा। पोस्टर फोटो हां तीनों लोगों का। थैंक यू। ये हमारे बहुत प्यारे दोस्त थे सर दोनों के दोनों। इनके साथ भी हमें अभी मेरे ये लास्टिंग हुई लव नो बीजू। अच्छा ये इसमें दोनों है ना एक लोग बाहर। हाँ है हम साथ में सब। चलिए હેલો ગાઈસ હું ફિલ્મ પ્રોડ્યુસર દિવ્યાબેન પટેલ મારુતિ આર્ટ બેનરથી અને આજે ગુજરાતી ઇન્ડસ્ટ્રીની અંદર એક નવી ફિલ્મ એટલે દેવાભાઈ એકલો રબારી એકલો રબારી ફિલ્મનું ઓપનિંગ થઈ રહ્યું છે એના ડિરેક્ટર છે અમારા ગોપાલભાઈ જે ઇન્ડસ્ટ્રીની અંદર સરસ મજાનું ડિરેક્શન આ ફિલ્મની અંદર કરવાના છે તો આ ઓપનિંગની અંદર અમને બોલાવ્યા અહીંયા તો થેન્ક યુ સો મચ ગોપાલભાઈ આપની ફિલ્મ ખૂબ જ સરસ મજાની બને અને ખૂબ જ સરસ મજાની ચાલે અને ઓડિયન્સ પણ એટલી વધાવે એવી શુભકામનાઓ અમારા તરફ થેન્ક યુ સો મચ તમે બી બે શબ્દ ના ચાલે સર કઈક અલગ બોલો અમે અમારા ભાઈઓ છે બસ બસ સાથે સાથે અમારા મ્યુઝિક ડિરેક્ટર પણ અમારી સાથે છે તો ખૂબ જ આનંદનો માહોલ અહીંયા બની ગયો છે અને દેવાભાઈ પણ અહીંયા છે અને તમે હમણાં પણ જોયું કે શાબાઝ ખાન પણ અહીંયા આપણી સાથે ઉપસ્થિત હતા તો એક અલગ માહોલ અલગ રંગ આજના દિવસની અંદર અમારી સાથે થયો તો બહુ જ આનંદ થાય છે અને હંમેશા ગુજરાતી ઇન્ડસ્ટ્રીની અંદર કંઈક નવું આવતું જ હોય છે કંઈક નવું બનતું જ હોય છે તો આવી સફળતાઓ હંમેશા ગુજરાતી ફિલ્મ ઇન્ડસ્ટ્રી મળતી રહે એવી શુભકામનાઓ થેન્ક યુ થેન્ક યુ થેન્ક યુ
जाए जाता हूँ। जहाँ भी हमारे पांडे जी खड़े हो जाते हैं वहाँ से तकदीर बदल जाती है। लाइन जरूर मैडम, और ऐसी तकदीर बदलती है कि जैसे सामने वाले की लाइफ भी चेंज हो जाती है, कुछ नया करके जाती है लाइफ। बस दुआओं में रखो भाई, आप लोग दिल में रखो, दिल में रखेंगे, दुआओं में रखेंगे। आप बोले तो आपको कहाँ कहाँ पर रखेंगे। आप भी आओ साथ। अरे मैं एक बार दादा के साथ तो लो भाई, मेरे आदमी तो वो है। इंस्टाग्राम पर दिव्या पटेल लड़की नहीं है, दिव्या.एसएस रामा जैसे एक साउथ लुक है। और एक मिनट मैं बोलूं, फिर से ले लो तुम्हारे से रामा ये बोलेंगे। गोपाल देसाई जी, आप गुजराती इंडस्ट्री में एज अ प्रोड्यूसर एक फिल्म बनाने आए हैं और फिल्म का टाइटल भी हमारे हर एक गुजराती के दिल को टच करे ऐसा है, एकलो रबारी। तो आप पांडे जी, आप भी इस फिल्म में है एज अ किरदार, आप ये फिल्म के बारे में क्या बोलना चाहेंगे? एकलो रबारी एकदम रबारी समाज, देसाई समाज की संघर्ष की कहानी है जी। और दोस्तों की दोस्ती और माँ बाप के रिश्ते, गुजरात के संस्कार और आज के समय में संघर्ष करके किस प्रकार से देसाई समाज ने गुजरात के अंदर अपनी जगह बनाई और किस तरीके से उन्होंने गुजरात के अंदर गुजरात के कल्चर की रक्षा की, उस पे आधारित ये फिल्म है एकलो रबाड़ी, जिसमें क्षत्रिय प्रेम और देसाई प्रेम सब दूसरा और ये फिल्म में कुछ पटेल समाज के प्रेम को एक साथ दिखाया गया। ये फिल्म में कुछ ऐसा है कि रबाड़ी समाज के ऊपर कुछ टॉपिक अलग से दिया जाए, ऐसा कुछ है? बहुत कुछ ऐसा है जिसका सस्पेंस को एकदम हमारे नारकर जी ने समेट के रखा हुआ, अगर इसको हम खोल देंगे तो पिक्चर का मजा ही बिगड़ जाएगा। लेकिन आप ये समझ लीजिए कि इसके अंदर जो है टेक्नोलॉजी से लेके स्टोरी से लेके इसके स्क्रीन प्ले से लेके हर एक वार्ता के अंदर आपको कुछ न कुछ नया मिलेगा। गोपाल जी, आप ये फिल्म बना रहे हैं गुजरात के ऐसी कॉमेडी के ऊपर के जो थोड़ा सा भी गलत हुआ तो चिंगारी की तरफ ये फिल्म आग लगा देगी। क्या कोई पॉइंट आपके फिल्म के अंदर इंक्लूड है? यस, ऐसा है कि ये मूवी एक रबारी समाज को मैसेज भी देती है और आने वाले युवा पीढ़ी को भी कि इंसान कितना भी बड़ा हो जाए लेकिन अपने ड्रेसिंग में ही रहता है, वो अपने समाज में वो ड्रेसिंग में जाता है। और हीरो का किरदार उसमें जहाँ उनके समाज की मीटिंग हो कहीं भी हो तो उनका वो ड्रेसिंग में जाता, वो रबारी समाज के ड्रेसिंग। आपका कहना है कि जो प्रॉपर रबारी का जो ड्रेस है गुजरात वो कहीं भी जाए अपना कल्चर नहीं छोड़ता वो। अच्छा, और ये फिल्म का म्यूजिक डायरेक्टर अभी कौन है? सौरभ जी। अच्छा, कैसी म्यूजिक, मतलब गुजराती इंडस्ट्री के ऊपर ही बनाया, कुछ अलग तरीके से बनाया है कि अपनी संस्कृति को ध्यान में रख के बनाया है? संस्कृति को ध्यान में रख के बनाया है जी जी जी, बहुत अच्छी। टोटल बैलेंस मूवी, नो कंट्रोवर्सी, ओनली लव एंड लव। क्या बात है। इस मूवी के लिए पूरी इंडस्ट्री की आज ओपनिंग का दिन है तो पूरी इंडस्ट्री की ऑडियंस की तरफ से आप जैसे मेकर्स को हार्टली कॉन्ग्रेचुलेशन सर। थैंक यू बुआ जी। आज एकलो रबारी मूवी जो गुजराती सुपर हिट जाने वाली है उसके लिए क्या कहेंगे आप? हमारे समाज में आ पिक्चर बनावे से आना पिक्चर समाज ने जोवानी जरूरत है, इनो खूब भाव से अने इनो भाव पार पड़े कोई ना करे जी। पार समाज में अगाड़ी में गर्व गुजराती पिक्चर। गोपाल जी, ये गुजराती पिक्चर के लिए आप लोग कितने समय में ये पब्लिश करेंगे, रिलीज करेंगे? बहुत जल्दी ये पिक्चर अपने रिलीज होगी और ये पिक्चर का आज मुहूर्त हो गया है तो बहुत जल्दी रिलीज होगी। मुहूर्त में आप क्या सपने देख रहे हैं सर? बस हमारे गोपाल भाई रबारी एकलो रबारी पिक्चर बनावे छे अने हमने खूब आनंद छे ने हूँ रबारी समाज ने कहूँ छू कि गोपाल भाई रबारी जे फिल्म बनावे छे ये बधा ज रबारी भरवाड मालदारी समाज भाईनू पिक्चर जुए अने भाई आग वधे। खूब सारी पिक्चर छे, रबारी समाज विषे सारी वस्तु बतावी छे केवी तकलीफ रबारी समाज ने पड़े छे अने केवी रीते एने रबारी सहन करे छे ये बधी वस्तु पिक्चर में बताई छे। बधा मालदारीओ आ पिक्चर जरूर जरूर जोवा जोईए जी। देसाई फिल्म प्रोडक्शन एकलो रबारी गुजराती फिल्म, शू जोई रह्या छो एनी अंदर तमे?
ગોપાલ દેસાઈ વિશે શું કહેવું છે, જે આ ફિલ્મનો મેઈન હીરો લીડ હીરો છે? યસ યસ યસ, જ્યારે પ્રથમવાર ગોપાલ દેસાઈ મારી પાસે કન્સેપ્ટ લઈને આવ્યા હતા કે ભાઈ આવું આવું કંઈક મારે બનાવવું છે, ટાઇટલ હતું એકલો રવારી, જી એ સમાજ ઉપર એના જેવી કંઈક વાર્તા બનાવી છે, ત્યારે મને કન્સેપ્ટ સાંભળીને મને લાગ્યું કે ના આ વસ્તુ આખી અલગ જ છે, જે અત્યાર સુધી આવે છે એના કરતાં કંઈક ડિફરન્સ છે. જી પછી અમે લોકો બેઠા ડિસ્કશન કર્યું અને ઘણા મહેનતુ માણસ છે, રાતના 12 વાગ્યા સુધી કામ કરી શકે છે, હું ઉંમર છે તો હું કહી દઉં કે 10 વાગે એટલે આપણું પતી ગયું, મને ઊંઘવા દો, પણ એ ગમે ત્યારે કરી શકે છે, 24 કલાક કામ કરી શકે છે, ક્રિએટિવ પર્સન છે, ખૂબ બહેનતું છે, અને કરતાં કરતાં અમે બે સતત લખતા ગયા અને પછી એક સરસ મજાનો ડ્રાફ્ટ બન્યો, ત્યારે મને પણ સંતોષ થયો, એમને પણ સંતોષ થયો, અને ગોડને એમને એના માટે ખૂબ મહેનત કરવાની જોઈ, શાહબાઝ ખાનને પણ બોલાવ્યા, એમને એક એક આવા આર્ટિસ્ટ રાકેશભાઈને બોલાવ્યા, રાકેશ પાંડેને જે ગુજરાતી પિક્ચરમાં નામાંકિત આર્ટિસ્ટ છે, એ રીતે એમણે બધાને ભેગા કરીને હવે આ ફિલ્મ મને લાગે છે, આઈ હોપ કે આ ખૂબ જ સુંદર ફિલ્મ બનશે. ઓલ ધી બેસ્ટ સર. થેન્ક યુ. પરેશભાઈ, શ્રી દેસાઈ ફિલ્મ પ્રોડક્શન એકલો રબારી ગુજરાતી ફિલ્મ, ટાઇટલ જ જોરદાર છે, સોલિડ છે, પિક્ચર સોલિડ જ હોવી જોઈએ. ગોપાલભાઈ વિશે શું કહેવું છે તમારું? ગોપાલભાઈ સાથે એકચ્યુઅલીમાં મેં 2-3 ફિલ્મો કરી છે અને બહુ સરસ મજા આવે છે પ્રોડક્શનમાં કામ કરવાની, જી સાથે સાથે એકલો રબારી જે ટાઇટલ છે એ જ માઇન્ડ બ્લોઇંગ છે, જબરજસ્ત. હા બિલકુલ, અને એકચ્યુઅલી મને બહુ ઈચ્છા છે અને મને એવું લાગે છે કે એકલો રબારી ફિલ્મ એવી સરસ ચાલશે અને કામ કરવાની પણ મને ખૂબ મજા આવશે એવી મને આશા છે. જી ઓલ ધ બેસ્ટ ફોર મૂવી ગોપાલજી. ये फिल्म के बारे में क्या बोल रहा है? फिल्म आपकी बहुत अच्छी जाए, जिस तरह से आप काम करें, इस तरह आपका नाम इस तरह आगे बढ़ते जाए, आप ऐसे तरक्की करते रहे, हम भी आपकी मूवी में ऐसे ही आते जाए. Yes. Jai Mahakal. Jai Mahakal. Dialogue jai. Maru naam cha devo nathi jeo devo. Chokkas te varu picture aav jojo tamari manis vagar chhe. Ya poster pe aake hath batane. Hari poster. Jai Mahakal. Aage poster.